वेलकम बैक। टेस्ट टाइपिंग टेस्ट हमारा जो है वो चल रहा है। इससे पहले जो है वो 3 स्टूडेंट हमें टेस्ट दे चुके हैं। बेटा आपका भी जो है वो बेसिक है, बेसिक की होम रो का जो है वो इस वक्त उमर जो है वो उमर दराज टेस्ट देने वाला है हमारे पास होम रो का। बेटा आपका ओके है, कीबोर्ड वगैरह रेडी है सारी चीज़ें। अच्छा जी, होम रो के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। याद रहे कि होम रो के अंदर सिर्फ दरमियानी लाइन वाली कीज़ शामिल होती हैं, बाकी इसके अंदर कोई और बटन शामिल नहीं होता। बेटा अगर आप रेडी हैं तो टाइपिंग स्टार्ट करें। लॉन्ग के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया है। शाबाश उमर, स्टार्ट करें बेटा। उमर तो कुछ तेज लगता है बाकी बच्चों से, लेकिन ये है कि गलतियां उसकी जो है वो दिमाग कंट्रोल में नहीं आ रहा। अली रजा, माउस किसने इन्वेंट किया है? माउस डॉगलेस सिंगल बर्ड। वेरी गुड, शाबाश। ये तो बिल्कुल जो है वो जवाब आपका सही आया है, लेकिन कीबोर्ड पर आप अभी भी सोच में हैं। सब बात जाके सुन लेती। अच्छा जी, ये कीबोर्ड है जी क्रिस्टोफर लैथम शोलिस नामी एक इन्वेंटर ने जो है इसे इन्वेंट किया है और बड़ा पॉपुलर नाम है। अच्छा जी, टाइपिंग यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। वेरी गुड जी, ज़बरदस्त। ये जो है वो इस वक्त हमारे जो है वो सारे स्टूडेंट्स में से बेस्ट रिजल्ट आ गया है 51। शाबाश उमर दराज, आपने बहुत अच्छा जो है वो टाइप किया है, लेकिन एक मिस्टेक आपने इसमें की है, उसका हम ज़ाहिर है 1 नंबर काटेंगे और जब हम आपकी नोटबुक पे नोट करेंगे तो हम इसको जो है वो 50 लिखेंगे, 51 नहीं लिखेंगे, क्योंकि आपने एक गलती बरकैफ इसमें की है। लेकिन इसके बावजूद आपका रिज़ल्ट बाकी बच्चों से जो है वो बहुत बेहतरीन है। कंग्रेचुलेशन। हमारे जो है वो फ़िलहाल उमर का भी जो है वो टेस्ट हो चुका है, इसे जो है वो हम क्लोज़ करते हैं। पहला टेस्ट था ये।